हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं गुड़सोट का लड्डू। और ये लड्डू बहुत ही पावरफुल है। आप एक लड्डू गर्म दूध के साथ खाएंगे। लड्डू बनाने से पहले गुड़ को पतला पतला काट लिया है और सोंठ को भी मैंने पीस दिया है। मात्रा में 500 ग्राम गुड़ है तो 100 ग्राम सोंठ है। लड्डू में जो मेवे यूज करेंगे वो हैं काजू, बादाम, थोड़ा सा पिस्ता, किशमिश को महीन महीन कद्दूकस कर लिया है। खाने कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा देसी घी और ये डालेंगे बादाम। आँच में इनको भून लेंगे। बादाम देखिए भुन गए, उसको निकाल लेंगे। मेवे आप अपने पसंद की कम ज़्यादा डाल सकते हैं। ये डालेंगे काजू, काजू को भी निकाल लेंगे। ये थोड़ा सा गरी, को तभी डालिएगा जब तेज आंच ना हो। को निकाल देंगे। अब ये थोड़ा सा किशमिश है और ये थोड़ी सी पिस्ता लिया है, इसको भी ज़रा सा गर्म कर लेंगे। और ये भुन चुका है, इसको भी निकाल देंगे। और अभी डालेंगे मखाने। मखाने को बिना घी का ही भूनेंगे। मखाने भी भुन चुके हैं, इनको भी निकाल लेंगे। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे और इसमें गुड़ डाल देंगे। ये सोंठ डाल देंगे इसमें। 2 बड़े चम्मच देसी घी डाला है मैंने। और ये जो हमने मेवे को भून के रखा है वो डाल देंगे इसमें। और ये मखाने को देखिए हमने मिक्सी में डाल दिया है। बस एक बार मिक्सी चला देंगे और हम मखानों को भी डाल देंगे इसमें। ये सब चीज़ें आपस में मिला देंगे। इसको देखिए हमने अच्छे से मिला लिया मटेरियल को। और इसमें मैंने घी डाला है, ये 2 कटोरी भर भर के। और हम लड्डू बनाएंगे। ये देखिए लड्डू बन गए। इस तरीके से बना लेंगे। तो देखिए बनकर तैयार हैं। और आप इनको एयर टाइट कंटेनर में रखकर जाड़े भर खा सकते हैं आराम से। तरीका पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। थैंक यू।